हेलो में हम ये जो है गोलियां सब दागी दागी हो रही है। वो ये इतना लूज है ये। इसके कॉलर भी सब दागी हो रही है ना। फिर में और इसके छोटा वाला बैरिंग भी ये है, गोली इसकी दागी है ना। ये देखो, ये दागी हो रहा है, ये भी आवाज कर रहा है। इसका कॉलर इसका कॉलर इधर है। देखो कॉलर देखो। ये देखो कॉलर भी दागी हो रहा है, ये सब है ना। ये सब पूरा लाइनिंग में दागी आ गया इसके कॉलर के अंदर। ये LH साइड का है, तो RH साइड का ले चलो दिखाते हैं। RT1 का है, ये विन LH नंबर है साइड का। इसका। गाड़ी नंबर दिखाओ। जो अभी देखा था वो RT1 का LS साइड का था। गाड़ी नंबर दिखाओ। ये वाला, हाँ। उधर निकाल फिर। देखो इसका भी कॉलर, देखो इसके सब दागी हो चुका है। ये देखो, है ना, दिख रहा है। देखो अच्छे से दिखाओ। ये सब दागी हो चुका है। इसमें क्या है ना, गर्म होने का शिकायत आएगी। चल, अब इसका गर्म होगा। और बैरिंग भी जो कितना आवाज कर रहा है, ये दागी हो गया ये सब गोलियां सब दागी दागी हो गई। देखिए, ये दिख रहा है ना, दिख रहा है। और इसके अंदर फिर कोन जो होती है, ये कोन के अंदर भी हमने देखा इधर से, ये सब दागी हो चुका है। ये आवाज भी ज्यादा कर रहा है। देखो, ये साउंड देखो कैसा कर रहे हैं, देखो। छोटा वाला वायरिंग भी था। और इसका छोटा वाला बैरिंग ये है। इसमें भी है ना, दिखा रहे हैं। ये दिख नहीं रहा, इसका भी गोली इधर कहीं दागी था। ये भी लेकिन चेंज करने लायक हो चुकी है ना। और इसका कॉलर देखो, ये देखो कॉलर नजदीक से दिखाओ। ये सब दागी हो चुका है ना। देख रहे हो, इसके अंदर कॉलर के ऊपर पॉलिश रहता, पॉलिश देखो यहाँ दागी हो चुका है, गड्ढा हो गया है। इसमें क्या है ना, इसमें हब गर्म होने का शिकायत आएगा। ये ये RH साइड RT1 का RS साइड का है। RT1 का RS साइड का। का गाड़ी नंबर इसमें दिखा दो। दिखा मैं सब ये इसका किलोमीटर, ये इसके घंटे।